अस्सलाम वालेकुम। अज का मज़ेदार व्लॉग आप शुरू करने मैं थोड़े नाल मोहम्मद हसनैन ते अज आए आप तकरीबन 12 बजे का टाइम आ ते गर्मी बड़ी ओहो पसीने पसीने कर दिता ते आप आए अज अपने बकरियां दे वाड़े दे विच। अपना बकरियां दा वाड़ा है। इधर अपनियां माशाल्लाह मज्झां बनियां होईयां न मोरे सनी नज़र आ रही होंगियां माशाल्लाह अपनियां बकरियां को। अपनी सब तो छोटी बकरी देखो माशाल्लाह टैडू बकरी। एक आ टैडू बकरी ओ भी है, वो माशाल्लाह बकरा है। एक आ भी बकरी है, आ भी एक बकरी है ते आ भी एक बकरी है। आ जेड़ी बकरी है उठ गर्मी बहुत ज़्यादा है। माशाल्लाह अपनी बकरी सोई सी ते इन्हें आ एक बकरा दिता है। ये थोड़ा जिहा बीमार हो गया ते इन मेडिसिन लगा रहे हैं, माशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तकरीबन सानू बकरियां रखियां नू 1 साल हो गया है। इन्हां दा असीं छोटा जिहा एक कमरा बनाया होया, ज़्यादा उच्चा नहीं है, बस नीवा जिहा ही है। आ छोटा जिहा कमरा बनाया होया, तकरीबन 1 साल हो गया बकरियां रखियां नू। सिर्फ एक ही बकरी सी साढ़े कोल ते सिर्फ एक बकरी सी। तकरीबन हुण साढ़े कोल 6 बकरियां हो गई ने ते ये तकरीबन 2 साल हो गए एक बकरी नू। एक बकरी तो इन्ना इजाफा होया है। आ छोटी बकरी भी, उस बाद आ वड्डी बकरी भी माशाल्लाह। आ भी अपनी एक बकरी सूण वाली है, इंशाल्लाह ये 2 बच्चे ज़रूर देगी। ते आ अपनी वड्डी बकरी है माशाल्लाह, ये भी अपनी सूण वाली बकरी है। तकरीबन 2 बच्चे ਇਹਦੇ हो जाएंगे ते 2 बच्चे वड्डी दे हो जाएंगे। एक ਇਹਦਾ छोटा है, आ जिहड़ी खड़ी है चीनी जी, ਇਹਦਾ आला बकरा बैठा है। ते आओ एक साइड ते खड़ी है अपनी दूसरी टैडू बकरी। आ देखो आ टैडू बकरी, ये माशाल्लाह सानू सब तो ज़्यादा प्यार है टैडू बकरी नाल है। ये हुशियार बड़ी है, पकड़ी नहीं जाती किसी कोल। ते ए भी माशाल्लाह अपनी बकरी सूण वाली है। आ टैडू बकरी है, रुकेगी तो मैं थानू पकड़ के दिखाना, पर ये रुकदी नहीं भाई। ये इन्नी शैतान है कि ये कदी खुरली दे थल्लों दी कदी उत्तों दी। गर्मी बहुत ज़्यादा है इत्थे। इंशाल्लाह होर कोई 10 दिन तक वो नुक्कर दे विच पंखे का इंतज़ाम करना है कि बकरियां नू ज़्यादा गर्मी ना लगे। गर्मी है तो बकरियां सूण वालियां ने काफ़ी ना परेशानी बनती है। हुण आपां गल करने आ कि बकरियां नू की चीज़ पा रहे हैं बई। बकरियां नू पहली गल तो एक खुराक बड़ी ज़रूरी है। दूसरी गल है कि इन्हां दे विच फ़ायदा बड़ा है, सब तो ज़्यादा फ़ायदा है। और तीसरी गल है अपने हजूर पाक की सुन्नत है, बकरी दे विच बरकत ही बरकत है। तो आ देखो जी, आ अपनियां बकरियां खड़ियां, इधर भी खड़ी उधर छोटी भी खड़ी। ते तकरीबन 2-3 बकरियां आपां होर खरीद करनियां ने। इन्हूं असीं खुराक पा रहे हैं। हुण तो पहले तो साढ़े को काफ़ी ज़्यादा जंतर सी, असीं इन्हां नूं खोल के जंतर दे विच लै जांदे सी ते ओह बकरियां नूं जंतर वगैरह पाਉਂਦੇ सी। ते हुण जंतर भी खत्म हो गया तो लूसन भी थोड़ा जिहा सी, लूसन दे विच भी चलदियां रहंदियां सी। सीज़न आउट हो गया, गर्मी पैन लग पई, जंतर नहीं है तो उस बाद लूसन भी खराब हो गया। तो असीं हुण तकरीबन इन्हां नूं असीं थोड़ा जिहा ना लूसन सुका के रखिया होया है बकरी नूं। तां गल देखो माशाल्लाह फुल रजियां होईयां ने बकरियां ने, सारियां बकरियां अपनियां रजियां होईयां ने। सब तो ज़्यादा महबूब वाली बकरी ओह वाली है। अपनियां बकरियां सारियां रजियां होईयां ने। इन्हां नूं असीं थोड़ा जिहा सुक्का लूसन पा रहे हैं। उस तो बाद असीं इन्हां वास्ते तकरीबन चोकर दाने, इन्हां नूं सुबह दाने पा रहे हैं, शाम नूं चोकर पा रहे हैं। यह बकरियां दा ये फ़ायदा है कि थोड़ा जिहा खांदियां ने टैडू बकरियां ते माशाल्लाह रज जांदियां ने। असीं ये खुराक पा रहे हैं जिहड़ी मैं दसना थानू। ते हुण गर्मी है थोड़ा जिहा, ते ये सारियां बकरियां नूं असीं तकरीबन थोड़ा थोड़ा तेल दिता है, उन्होंने भी तेल दिता है। सारे हद तक आ जिहड़ा बकरा है इन्हूं भी असीं तेल दिता है कि ये बकरियां बिल्कुल ऐन ठीक रहन।
ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਦੀ। ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਆ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਬੱਕਰੀ ਸੀ, ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਆ ਛੋਟੀ ਬੱਕਰੀ, ਉਸ ਬਾਅਦ ਆ ਬੱਕਰੀ ਲੈਲਾ, ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਹੁਣ 2 ਵੱਡੀ ਬੱਕਰੀ ਬੱਚੇ ਦੇਗੀ, 2 ਹੀ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਦੇਗੀ। 4 ਜਣੇ ਦਾ ਹੁਣ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਆ ਛੋਟੀ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿੰਨੇ ਦੇਗੀ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਜਿਹੜੇ ਦੇਣ ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 6 ਨਗ ਨੇ, ਤਕਰੀਬਨ 10 ਨਗ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਫਿਰ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 10 ਦੇ 20 ਹੋਣਗੇ। ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਵਾਰੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਸੂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਉਸ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਲੇਲੇ ਲੂਲੇ ਬੰਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਸੇਲ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਤੇ ਉਹ ਦੂਜਾ ਆ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਹੈ ਬੰਦਾ ਉਹ ਵੀ ਕਦੀ ਸੇਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਸੇਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਬੱਕਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆ ਬੱਕਰੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਹੀ ਚੰਗਾ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਆ ਛੋਟਾ ਬੱਕਰਾ ਹੀ ਦੁੱਧ ਪੀ ਲੈਂਦਾ। ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆਪਾਂ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ, ਤਕਰੀਬਨ 50,000 ਦੀ ਇੱਕ ਬੱਕਰੀ ਲਓ ਤੇ ਉਹ ਬੱਕਰੀ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਸਾਲ ਸੰਭਾਲ ਲਓ ਤੇ ਉਹ 2 ਲੱਖ ਦੀ ਬੱਕਰੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਸੋਣਾ ਵੀ ਆ। ਤਕਰੀਬਨ 2-3 ਬੱਚੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ 2 ਲੱਖ ਦੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆ ਬੱਕਰੀ ਲਈ ਸੀ ਤਕਰੀਬਨ 13,000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਉਦੋਂ, ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਜਾਨਵਰ ਖੜੇ ਨੇ। ਤੇ ਆ 4 ਜਾਨਵਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋਰ ਕੋਈ 10-15 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇਵੇ। ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੋਗ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ख़त्म करने। अल्लाह हाफिज़।